Hello dear students, welcome to the class today. How are you all doing? Yes, I hope you all are doing fine. Children, you know we are carrying on with the revision of this chapter for 3.4. Here in the last class what we have discussed about the importance of tertiary sector and how tertiary sector has increased in past few years. We have talked about it and we discussed about it with the help of few graphs in the last class. And here I told you that this topic needs to be prepared for 5 marks. Dear students, please try to prepare it for 5 marks. And what happens is that when you are explaining, many times I have said ki for your economics and your geography, political science especially, your answers are incomplete without your examples. So do try to mention the examples. This is your sectors of Indian economy that we are talking about. We have one thing that is there is, which I really wanted to discuss is about the disguised unemployment. Ye, I won't say ki 5 marks ke liye you have to prepare, but then you all are very well aware of this point and of this topic. So please do remember that when you are mentioning about disguised unemployment, so in your book, you can find there is the example of Lakshmi given here. He, landlord Sukram is there. He is hiring 2 members of the family to work on his land. And Lakshmi's family is working. Isme kya hota hai? 2 people who are there move to work in a factory. Then the family's earning would increase. लेकिन क्या होता है, 5 people आर देयर इन द फैमिली एंड ऑल ऑफ देम आर इन्वॉल्व्ड इन टू द एग्रीकल्चर ओनली. सो लाइक लक्ष्मी देयर आर लैक्स ऑफ पीपल, लैक्स ऑफ फार्मर्स इन इंडिया. लैक्स ऑफ फार्मर्स मीन्स क्वाइट अ गुड नंबर, लार्ज नंबर ऑफ पीपल हु आर इन्वॉल्व्ड इन टू दिस सेक्टर. सो अगर ठीक से, आई मीन इफ द कैलकुलेशंस आर नॉट प्रॉपर, इफ केयर इज नॉट टेकन, तो क्या होता है कि डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट कीप्स ऑन इंक्रीजिंग एंड दिस इज नॉट गुड फॉर द नेशनल इकोनॉमी. हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करते हैं. लास्ट चैप्टर व्हाट वी हैव टॉक्ड अबाउट डेवलपमेंट. फिर हाउ विल द डेवलपमेंट हैपन? डेवलपमेंट तभी हो सकता है व्हेन ऑल द सेक्टर्स आर वर्किंग इन अ बैलेंस्ड वे. ओके, दैट्स माय फर्स्ट चैप्टर इन इकोनॉमिक्स वाज टॉकिंग अबाउट डेवलपमेंट. लेकिन हाउ विल दिस डेवलपमेंट टेक प्लेस? सो चिल्ड्रन, इट इज दिस डेवलपमेंट इज मेजरली कॉन्सेंट्रेटेड on the work of different sectors. Okay, that is what we have studied. So, jab aap 3 marks ke liye or 5 marks ke liye you are talking about disguised unemployment, then you have to talk about, ek to primary sector aapne Lakshmi ka example de diya, theek hai, example you have to give. Dusra point mein kya hota hai na ki not necessarily people are disguised, they are employed in one place only, 4 or 5 people. ये other sectors में भी हो सकता है, जैसे painters, plumbers, repair persons who are there and other odd the people who are working for some other sector. ठीक है, industries में ही suppose काम कर रहे हैं, whole day they are working and at the end of the day they are getting a 200 rupees a day. तो पूरे दिन का खर्चा 200 rupees, ओ गॉड, इट्स वेरी लेस. लेकिन दैट इज हाउ दे आर एम्प्लॉयड. सो प्राइमरी सेक्टर यू हैव गिवन द एग्जाम्पल ऑफ एग्रीकल्चर,
which is talking about disguised unemployment, secondary में you are mentioning the example of industries. Industries may be various occupations. Please talk about the occupations. जैसे कि you are talking about painters, plumbers, repair persons, painters, plumbers, repair persons. Got it? So students, we talk about primary sector and we talk about secondary sector. These places we discussed about the disguised unemployment. Got it? Now what we are talking about? We are talking about एक तो ये हो गया. दूसरा sometimes what happens that a table is given. ठीक है? The tabular form question that is there. Please dear students try to understand that in this table we are talking about the share of primary sector in GDP. Of course, the table is given in the book. आपके book में ये table दिया हुआ है, but then you need to understand कि how do you put it forward? आप कैसे इस table को solve कर रहे हैं? Different years, the share of primary sector is mentioned here in your graph. उस ग्राफ को देख के यू हैव टू कंप्लीट दिस टेबल. टेबल सपोज नहीं आता है, बट देन देयर आर सम एमसीक्यूज विच आर गिवन हियर इन योर बुक. दोज एमसीक्यूज यू नीड टू डू. गॉट इट? ये एमसीक्यूज करना जरूरी इसलिए है बिकॉज इफ यू आर नॉट डूइंग दिस एमसीक्यूज देन एट टाइम्स यू कैन गेट कंफ्यूज. कंपेयर है, कॉन्ट्रास्ट है. सो कंपेयरिंग, कॉन्ट्रास्टिंग, that how, why are we facing disguised unemployment and why the other countries are not facing it, this needs to be mentioned properly. Got it? Iske baad, another question, frequently asked. Yes, I would say frequently asked because that is how the question is put up from this point, from this topic. Please understand. That is, so dear students, when we are talking about the next disguised unemployment ho gaya, lekin the question arises, how to create employment? How to create employment? Okay, ab isme question dekho, how the question is asked. Please prepare it for 3 marks. ये 5 marks के लिए नहीं पूछा जाता. How to generate employment and how to create employment. The question that is asked here is, children, that government steps, what are the steps taken by government to generate employment or to create employment? This could be an expected question. Got it? So, what are the steps that government can take? Isme everywhere, I mean the in the whole topic, the points that are dealt in is about Lakshmi. I'm sorry, Jay. Lakshmi. And employment opportunities. तो बिकॉज इट इज गिवन इन द बुक, आपको भी एक्सप्लेन करने में आराम रहेगा अगर आप बार बार लक्ष्मी का नाम लेके उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे. गॉट इट? व्हाट विल हैपन इज कि यू आर टेकिंग द एग्जांपल ऑफ लक्ष्मी एंड हर केस. केस क्या था? दैट इन हर फैमिली पीपल हु आर इन्वॉल्व in different jobs or in one sector in the agriculture, 5 people are involved, they can start some other business. Kaise? Loan from bank means yahan pe isko sentence banana. Arrangement should be made so that
बैंक्स कैन प्रोवाइड अ लोन. अब इस लोन से क्या करेंगे? दे कैन कंस्ट्रक्ट अ वेल फॉर द फॉर हर फैमिली टू इरिगेट द लैंड. वॉटर इज लेस. वॉटर रिसोर्सेस फॉर द एग्रीकल्चर इज लेस. दैट इज कॉजिंग प्रॉब्लम फॉर लक्ष्मी. गॉट इट? एक तो आप ये पॉइंट दे सकते हैं. उसके बाद वन हेक्टेयर ऑफ वीट इज प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट फॉर टू पीपल फॉर 50 days. ठीक है, तो एम्प्लॉयमेंट इन प्राइमरी सेक्टर इसमें क्या क्या है? सोइंग, वॉटरिंग, फर्टिलाइजर. सोइंग, वॉटरिंग, फर्टिलाइजर दैट इज टू बी एप्लीकेबल, हार्वेस्टिंग, एवरीथिंग कैन बी अरेंज थ्रू द लोन. ओके, मेंशन कि इस लोन से वो क्या काम करेगी. वॉट इज द वर्क लक्ष्मी वुड बी डूइंग आफ्टर अवेलिंग द लोन. ये जब आप मेंशन कर देंगे, व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट इट, देन यू आर मेंशनिंग वन थिंग. दूसरी चीज क्या है कि व्हेन द वीट इज सोन एंड व्हेन वीट इज ग्रोन, वीट ग्रोइंग प्रोसीजर एंड अवेलिंग फैसिलिटीज. किस फैसिलिटीज की बात कर रहे हैं? ये वीट जब ग्रो हो जाता है उसके बाद जो फैसिलिटी गवर्नमेंट इनके लिए अरेंज कर सकती है दैट इज स्टोरेज एंड ट्रांसपोर्टेशन. प्लीज अंडरस्टैंड दैट यू आर एक्सप्लेनिंग ईच एंड एवरी एस्पेक्ट. आप सारा एस्पेक्ट एक्सप्लेन कर रहे हो विद एन एग्जाम्पल. आपको एक्सप्लेन करने में भी आराम रहेगा. द पर्सन हु इज रीडिंग योर आंसर ही और शी विल बी ऑल्सो कंफर्टेबल इन चेकिंग योर क्वेश्चन. देन द फार्मर्स कैन गेट द एम्प्लॉयमेंट इफ द स्टोरेज एंड ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज आर मेड. इसके अलावा भी देर आर मेनी पीपल. ड्राइवर का काम है, गाड़ी रखने का काम है. मेनी अदर अपॉर्चुनिटीज आर देयर अवेलेबल फॉर द पीपल हु आर इन्वॉल्व इन टू दिस बिजनेस. गॉट इट? नाउ अब कल्टिवेटिंग द लैंड इनको क्या चाहिए? सीड्स, फर्टिलाइजर, एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट, पंप सेट्स. तो एवरीथिंग दैट इज नीडेड फॉर एग्रीकल्चर शी विल हैव टू अरेंज फॉर मनी. तो लोकल बैंक्स प्रोवाइड लोन ऑन लेस इंटरेस्ट रेट. इंटरेस्ट रेट अगर कम रहेगा तो लोन पेमेंट के लिए इनको बहुत आराम रहेगा. ठीक है, लेस इंटरेस्ट रेट. ओके, लोकल बैंक्स का इसमें ये करो. उसमें लोकल बैंक्स का क्या है, कैसा प्रोसीजर है, व्हाट ऑल थिंग्स आर देयर, दिस यू हैव ऑलरेडी डन इन मनी एंड क्रेडिट चैप्टर. ओके, नाउ अनदर अरेंजमेंट दैट द गवर्नमेंट कैन मेक इज प्रमोट द लोकेट इंडस्ट्रीज एंड सर्विसेज इन सेमी रूरल एरियाज. प्रमोटिंग एंड लोकेटिंग इंडस्ट्रीज. प्रमोटिंग एंड लोकेटिंग इंडस्ट्री इन सेमी रूरल एरियाज. एक्चुअली एजुकेशन इज ऑल्सो इंक्रीजिंग ना. देयर आर एजुकेशन अरेंजमेंट्स बीइंग मेड फॉर द पीपल हु आर लिविंग इन द रूरल एरियाज. तो व्हेन एजुकेशन अरेंजमेंट्स आर देयर दीज पीपल कैन इजिली मैनेज एंड रन अ बिजनेस एंड एन इंडस्ट्री. अपार्ट फ्रॉम दैट दाल मिल
हाँ, जहां पे कि दाल, अरहर की दाल डायरेक्टली खेत से तो हमारे यहाँ नहीं आती ना, तो उस दाल की प्रोसेसिंग के लिए भी मिल खोली जा सकती है. देन कोल्ड स्टोरेज, मैनेजिंग एंड लुकिंग आफ्टर द कोल्ड स्टोरेज इज अ बिग वर्क. देन वेजिटेबल्स सेटअप इंडस्ट्रीज वेयर वेजिटेबल्स आर प्रोसेस्ड एंड पोटेटो, स्वीट पोटेटो, राइस, व्हीट, इन सब के लिए. तो एम्प्लॉयमेंट के लिए इंडस्ट्रीज आर लोकेटेड इन सेमी रूरल एरियाज एंड इन लार्ज अर्बन एरियाज. इंडस्ट्रीज अगर लगाते हैं तो उसमें द पीपल हु आर देयर इन द रूरल एरियाज वुड बी बेनिफिटेड, दैट इज देयर. तो क्रिएटिंग एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, 3 मार्क्स के लिए आप इसको तैयार कर रहे हैं. इसके बाद टू मेजर थिंग्स, टू मेजर क्वेश्चंस दैट यू नीड टू डील इन इज डिफरेंशिएट बिटवीन ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर. ठीक है, सबसे पहली चीज, द फर्स्ट थिंग दैट आई हैड सेड दैट व्हेन अ डिफरेंशिएशन इज देयर ऑलवेज राइट इट इन कॉलम्स. गॉट इट? सो ऑन वन साइड यू हैव ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, ऑन द अदर साइड यू हैव अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर. अब इसमें द मेजर थिंग दैट इज देयर इज कि अगेन यू हैव टू मेंशन अबाउट एग्जाम्पल्स ऑफ कांता एंड कमल. एक्सप्लेनेशन विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल दैट इज गिवन देयर इन योर बुक. Pura, that how she is getting salary regularly, regular salary, provident fund, regular salary, provident fund, leave arrangements. Leave lena bhi ek bahut badi problem hoti hai in the private sectors. ओके, बट दिस वुड बी इजिली अवेलेबल इन द ऑर्गेनाइज सेक्टर. ओके, लीव अरेंजमेंट्स दैट आर देयर, पेड हॉलीडेज आर देयर. एंड कमल इज इन द अनऑर्गेनाइज सेक्टर, नो अलायंस इज देयर अपार्ट फ्रॉम वेजेस. अब क्या होता है, एक चीज विच आई वुड डेफिनेटली आस्क यू नॉट टू डू दैट एंड नॉट टू वर्क, कि रेगुलर सैलरी, नो रेगुलर सैलरी, प्रोविडेंट फंड, नो प्रोविडेंट फंड, नो. दिस काइंड ऑफ डिफरेंशिएशन प्लीज डोंट गिव. यहां पे आप सैलरी के बारे में बात कर रहे हो तो आप ये बात करो कि हियर इट इज रेगुलर सैलरी एंड हियर इट इज ओनली अपार्ट फ्रॉम वेजेस, नो एक्स्ट्रा अलाउंस. ऑर्गेनाइज सेक्टर में बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा अलाउंसेस आर देयर. ओके, no leave or paid holidays, leave arrangement is good. यहां पे आप दो, no leave arrangements, or paid holidays. यहां पे क्या होता है ऑर्गेनाइज सेक्टर्स में, आप अगर छुट्टी ले भी रहे हैं तो योर मनी इज नॉट डिडक्टेड इन दैट. पैसा डिडक्ट नहीं होता है, यू आर पेड फुली, पूरी तरह से आपको पैसे मिलते हैं. ओके, एंड एनी टाइम जॉब सिक्योरिटी इज देयर इन द ऑर्गेनाइज्ड. अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में स्मॉल एंड स्कैटर्ड यूनिट्स आर देयर, रूल्स एंड रेगुलेशंस आर नॉट फॉलोड, जॉब्स आर लो पेड, ऑफन इट इज नॉट वेरी रेगुलर. तो अनऑर्गेनाइज्ड एंड ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में how are the people working and then what are the problems they are facing, ye aap prepare karoge. Please prepare it for 5 marks.
फाइव मार्क्स में क्या होता है, इसमें वन मोर थिंग इज एडेड, एक चीज इसमें एडेड रहती है. व्हेन इफ इफ इट इज अ फाइव मार्क्स क्वेश्चन देन वन थिंग इज एडेड. व्हाट इज दैट? हाउ टू प्रोटेक्ट वर्कर्स इन अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर. वर्कर्स के लिए एक्स्ट्रा एडवांटेजेस क्या मिल सकते हैं, वर्कर्स के लिए क्या किया जा सकता है? तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज ऑर्गेनाइज सेक्टर में बहुत धीरे से एक्सपैंड हो रहा है. प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज आर मिसिंग. ओके, तो सबसे पहली चीज जो करना है अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, दैट दे आर ऑफन एक्सप्लॉयटेशन जो हो रहा है, इट शुड बी अपोज्ड. ओके, एक्सप्लॉयटेशन शुड बी अपोज्ड और प्लीज अंडरस्टैंड कि कंडीशंस को इंप्रूव करने के लिए अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हाउ द वर्कर्स कैन बी प्रोटेक्टेड. एडिक्वेट फैसिलिटी एंड टाइमली लाइक प्राइमरी सेक्टर. हम पहले ऑर्गेनाइज सेक्टर और अनऑर्गेनाइज की बात कर रहे हैं तो हम सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं ना. सो प्राइमरी सेक्टर में लाइक इन इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर, हाँ एग्रीकल्चर में मोस्टली द थिंग्स आर अनऑर्गेनाइज्ड. ऑर्गेनाइज्ड चीजें बहुत कम मिलती हैं. तो लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबरर्स आर देयर. 80% ऑफ रूरल पीपल इन इंडिया आर इन ए स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर कैटेगरी. मार्जिनल, हार्डली एबल टू अर्न अ लाइवलीहुड. तो ये जो फार्मर्स हैं, दे नीड टू बी सपोर्टेड थ्रू अरेंजमेंट्स फॉर सीड्स. क्या क्या चीजें इनको चाहिए? सीड्स हैं, मेन्योर हैं, एग्रीकल्चरल इनपुट, सीड्स, मेन्योर, एग्रीकल्चरल इनपुट्स, ओके, एंड क्रेडिट, स्टोरेज फैसिलिटीज. ये क्या किया जा सकता है? ये सब अगर इफ दीज फैसिलिटीज आर अवेलेबल टू देम, तो इनकी एग्रीकल्चरल सेक्टर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी. स्टोरेज फैसिलिटी, अर्बन एरियाज में क्या होता है? स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज गवर्नमेंट सपोर्ट कर सकते हैं. रॉ मटेरियल, मार्केटिंग ऑफ आउटपुट, कैजुअल वर्कर्स आर देयर बोथ रूरल एंड अर्बन. तो मेजॉरिटी ऑफ वर्कर्स हु आर देयर इन द अनऑर्गेनाइज सेक्टर. यहाँ पे थोड़ा सा कास्ट सिस्टम भी आ गया है कि शेड्यूल कास्ट, ट्राइब पीपल एंड बैकवर्ड कम्युनिटीज. शेड्यूल्ड कास्ट, ट्राइब एंड बैकवर्ड कम्युनिटी. ओके, तो प्रोटेक्शन एंड सपोर्ट बोथ इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड सोशल डेवलपमेंट दोनों का होना चाहिए. इसके बाद वन अनदर क्वेश्चन विच यू हैव टू प्रिपेयर फॉर, या तो अब इसको ये फाइव मार्क्स में आता है, देन टू थिंग्स आर इन्वॉल्व इन दिस, बट देन द अदर क्वेश्चन दैट आई एम टॉकिंग अबाउट जनरली इट इज डिफरेंशिएशन ओनली एंड इट इज आस्क्ड फॉर थ्री मार्क्स. हाँ, ये भी कहूंगी कि फ्रीक्वेंटली यही पूछा जाता है थ्री मार्क्स के लिए. डिफरेंशिएट बिटवीन प्राइवेट सेक्टर एंड पब्लिक सेक्टर. गॉट इट? अब प्राइवेट सेक्टर एंड पब्लिक सेक्टर में आप क्या क्या चीजें इसमें मेंशन करोगे?
what all things that you are mentioning here is private sector will not provide at a reasonable the several things needed by society is not provided will be not available in the private sectors. Lekin there are some activities where government needs to support that is available in the public sector. Public sector mein you have kaun kaun se departments aate hain, electricity is there, majorly electricity, railways, these are all public sectors that is taken care by the government. Iske baad isme jo example aapka diya hua hai, fair price shop, that is there. Isme government supports both the farmers and the consumers. Farmers ko bhi support milta hai, consumers ko bhi. So government has to spend more on the public sectors so that each and every person is benefited. Got it? Children, here I'm stopping the revision of this chapter. We have already completed it. Lekin, in this chapter, one thing that I have observed very keenly is the questions that are given at the back. The questions that are given at the back, exactly the same questions are asked at times. Kabhi kabhi pooch liya jata hai. So, which questions are important? I'll just make you mark those questions in the book itself. And which year it has been asked, वो मैं आपको book में से ही बता देती हूँ. It would help you, okay? So students, we have completed this chapter, and with the completion of the chapter, of Indian economy, lot of points that we have discussed are there in the form, in the tabular form. Just wanted to show you that these tabular forms that are there, these tabular form questions at times are asked. Every time I am reiterating these points, so please take these points seriously. Now, job opportunities ki jo baat ho rahi thi, the job opportunity points that we were talking about, here you can see one of the persons manufacturing good. गुड़ बन रहा है यहाँ पे, आप देख सकते हैं. दिस इज़ अ सिंपल प्रोसेस, गन्ने का जूस इसमें डाल के, एंड डायरेक्टली इट वुड बी टेकन टू द मार्केट्स. सो हाउ दिस गुड़ इज़ बीइंग मैन्युफैक्चर्ड, यही चीज़ यहाँ पे दिखाया जा रहा है. अनदर थिंग दैट इज शोन हियर इज़ द मनरेगा. मनरेगा वी हैव डिस्कस्ड जस्ट नाउ, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट 2005. इसमें दोज हु आर इन नीड ऑफ वर्क इन द रूरल एरियाज, 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट वुड बी गिवन टू देम इन अ ईयर. साल में कम से कम 365 दिन में से ऐसे 100 दिन इनको गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाएंगे वेयर दे आर एबल टू वर्क. इसमें क्या होता है, एक रजिस्ट्रेशन, यू हैव टू, अ पर्सन हु नीड्स अ जॉब हैज़ टू गेट हिमसेल्फ रजिस्टर्ड विद द इलेक्शन कमीशन, with the employment commission, employment exchange, and under the manrega they get this job. Okay, ab manrega ko ke basis pe ye questions hain. So children, just see that how the questions have been asked, ki why it is called as right to work. Ek number ke liye hi prepare karo. Right to work it is called because it is a guaranteed act. ये जॉब पक्का से मिलेगी ही मिलेगी, तो ये जो गारंटी लिया जा रहा है ना, इसके वजह से इट इज़ कॉल्ड एज द राइट टू वर्क. ओके, हाउ वुड इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज इफ फार्मर्स आर प्रोवाइडेड विथ इरिगेशन एंड मार्केटिंग फैसिलिटीज़. अब देखो, इफ़ दिस क्वेश्चन इज आस्ड, हाउ आर यू गोइंग टू राइट, फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू राइट इज इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन विल हैपन, इट विल इंक्रीज because farmers are provided with irrigation and marketing facilities. Farmers ko jab facilities milegi, obviously the output will increase, and with the increase in output, transportation, storage, keeping stock, managing the records, ye sara kaam jab badhega to obviously many people will be employed in some work, and they'll be doing some or the other job.
division of sectors, Kanta and Kamal we have done. और ये तो बता ही चुकी हूँ मैं आपको डेटा के बारे में. वन थिंग दैट इज़ देयर चिल्ड्रन, आई टोल्ड यू द क्वेश्चंस दैट आर हियर. अब इसमें दो तीन क्वेश्चंस हैं, ये तो एक तो एमसीक्यूज़ हैं, प्लीज़ देख लेना. सेम एमसीक्यूज़ कुड बी आस्क्ड इन योर बोर्ड्स, ओके? सो जस्ट गो थ्रू दीज एमसीक्यूज़. अब ये देखो, डिवीजन ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ इनटू प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी यूजफुल, प्लीज़ गो थ्रू इट. एंड आई टोल्ड यू वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट थिंग्स, हाउ इज टर्शियरी सेक्टर डिफरेंट फ्रॉम अदर सेक्टर्स, एंड यू हैव टू गिव द एग्जाम्पल. एंड वॉट इज डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, बहुत पूछा गया है इसको. यू हैव टू गिव द एग्जाम्पल एंड ईच फ्रॉम एन अर्बन एंड रूरल एरिया. एक शहर का एग्जाम्पल देना है, एक रूरल एरिया का देना है. तो शहर का भी दे सकते हैं, रूरल एरिया का भी दे सकते हैं. टर्शियरी सेक्टर तो आजकल इट इज़ परफॉर्मिंग इट्स वर्क एवरीवेयर. गॉट इट? सो जस्ट गो थ्रू इट चिल्ड्रन, एंड विल मीट इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट टू यू.